एडवांस ऑटोमेटिकली IR सेंसिंग होम गेट ओपनर मॉड्यूल बनाया। इसमें जैसे कि मैं अपनी घर से 5 मीटर दूर होऊंगा, मैं अपने साइकिल में एक स्विच दबाऊंगा जिसमें सेंसर लगा है, उसकी मदद से गेट ऑटोमेटिकली खुलता रहेगा। जे गियर मोटर इससे ऐसे रबर बैंड से अटैच है, खुलेगा। फिर इसके बाद दूसरी गियर मोटर इससे भारी वजन नीचे गिरा, गेट ऑटोमेटिकली खुलता चला जाएगा। इसका सर्किट अंदर से कुछ इस तरह का है। अब मैं इसको ऑन करके दिखाता हूँ और गेट खोलते वक्त इसमें हमारे घर की डोरबेल भी बजेगी एक बार। अब मैं साइकिल में बैटरी लगी है जिसकी वजह से गेट खुलेगा। अब मैं इसको ऑन करता हूँ और गेट खुल रहा है धीरे धीरे। ये डोरबेल वाली और ये गेट खुला।